Myself Rohit, once again welcome you on this channel towards our preparation of EPA 2023 and completion of that book, the Marksman Objective Questions. Our next topics in modern history, educational development in modern India. एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है एंड इससे बहुत सारे क्वेश्चंस आ चुके हैं यूपीएससी और स्टेट पीसीएस एग्जामिनेशन में. देर आर सम कॉन्सेप्ट्स व्हिच आर हिडन इन दिस टॉपिक एंड देर आर सम फैक्ट्स. वी विल गो थ्रू ऑल द फैक्ट्स स्पेशली व्हिच आर बीइंग आस्क्ड इन क्वेश्चंस इन वेरियस एग्जामिनेशंस एंड कॉन्सेप्ट्स. वी ऑल नो दैट द हिस्ट्री इज द स्टडी ऑफ गोल पोस्ट. किस टाइम में हमने क्या किया और अभी हमारी क्या स्टेज में हम है, ये सब हमें हिस्ट्री से ही मिलता है. एजुकेशन के डेवलपमेंट में हम देखेंगे कि जो क्वेश्चंस बेसिकली पूछे जाते हैं वो ये पूछे जाते हैं कि व्हाट वेर द इंडिविजुअल एफर्ट्स, व्हाट वेर द गवर्नमेंट एफर्ट्स, व्हाट वाज द रीजन ऑफ इंट्रोडक्शन एंड फाइनली व्हाट वी अचीव्ड एंड व्हाट आर द लिमिटेशंस. यही क्वेश्चंस होते हैं, इसी के ऊपर सारे क्वेश्चंस बनाए जाते हैं. और कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं जैसे डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी एंड एंग्लिसिस्ट ओरिएंटलिस्ट कंट्रोवर्सी. सो नाउ हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चंस एंड वी विल सी ऑल द क्वेश्चंस एंड कॉन्सेप्ट्स इन अ वेरी गुड मैनर. The very first question say that the very first question of this section is asking that who founded the first Sanskrit Mahavidyalaya at Varanasi. The question was asking about an individual effort, and this individual effort was started by the Jonathan Duncan. Jonathan Duncan's effort was one of the efforts. We need to look after some of the individual efforts by British officers, and you can see in this note that it is saying that the first one was Asiatic Society of Bengal. Asiatic Society of Bengal was established in 1784. It was during the time of Warren Hastings, and it was established for the purpose of Oriental learning. Other facts in this is that James Prinsep was the founding editor of the Journal of the Asiatic Society of Bengal, and he is best known for the deciphering of the Kharosthi and Brahmi scripts of the ancient India. Kolkata Madrasa ki sthapna Warren Hastings ne 1781 mein West Bengal ke Alia naam ke ek jagah pe kiya, jiska purpose tha ye Kolkata Madrasa to study the Muslim law. Sanskrit College, yahi question tha aapse pucha gaya tha ki Sanskrit College was established by the Jonathan Duncan. He was a resident at the Banaras and it was established in the 1791. For the study of Hindu law and philosophy. Yaad rakhna, Sanskrit College was established for the Hindu law and philosophy, while 10 saal pehle Kolkata Madrasa Warren Hastings ne established kiya tha Calcutta mein hi for study of Muslim law. Another efforts for administrative purpose was Fort William College, which was set up by Wellesley in 1800 for training of civil servants of the company in language and customs of India, and it was very closed very soon in 1802. Now the question, second question asking that who among the following was offered the membership of the Royal Asiatic Society of the Paris. ये important question इसलिए हो जाता है कि इसमें आपको ये भी लगेगा कि दादा भाई नौरोजी was also in the member of parliament in United Kingdom during the period of 1892 to 1895 as a member of Liberal Party. So you may confuse कि हो सकता है ये member of Asiatic Society of Paris के, but Michael Madhusudan Datta was offered membership of the last society Asiatica in 1822. Third question asking that where was the first madrasa set up by the British in India. Hum dekha ki it was first set up in the Calcutta. During 1780 Warren Hastings, 81 in fact, for study of Muslim law. Question number 4 says the Asiatic Society of Bengal was founded by Sir William Jones, Wilkins, Madge Muller or James Prinsep. The correct answer is William Jones. The correct answer is William Jones. It was during the time of Warren Hastings that William Jones, he was the justice of Calcutta High Court, and during the 1784 he set up Asiatic Society of Bengal. And it was, the purpose was to research on the Oriental education and culture. Oriental education and culture का मतलब होता है जो यहाँ के native education और culture थे उसके ऊपर इसको research करना था. Who among the following Englishman first translated the Bhagavad Gita? It is a mere fact and it is the Charles Wilkins. And he
when he translated the Bhagavad Gita into English, the preface of that book was written by the Warren Hastings, first Governor General of Bengal. ठीक, Warren Hastings. Correct answer is Charles Wilkins. Who among the following was the first to translate Kalidas' famous work Shakuntala into English? Here, the Sir William Jones. Answer will be the Sir William Jones. He was the first to translate Kalidas' Shakuntala into English. ये क्वेश्चन है, द मेन रीजन फॉर द ब्रिटिश गवर्नमेंट टू स्प्रेड मॉडर्न एजुकेशन इन इंडिया ड्यूरिंग द प्री इंडिपेंडेंस पीरियड. सी, दिस इज अ कॉन्सेप्चुअल थिंग और ये यूपीएससी बार बार इसको, इस प्रश्न को घुमा फिरा के कुछ तरीके से पूछते रहती है. तो हमें, वी नीड टू अंडरस्टैंड दैट द पर्पस ऑफ ब्रिटिश वॉज प्रॉफिट. ब्रिटिश जो गवर्नमेंट थी वो यहाँ से प्रॉफिट एक्सट्रैक्ट करना चाहती हो, चाहे जैसे भी हो, ट्रेड से हो या फिर कुछ रिसोर्सेज हो. द इंटायर पर्पस वॉज प्रॉफिट. अब जब वो यहाँ पे सेटअप करते हैं, अपना एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप लेके आते हैं. अब देखो कि 1793 और 92 में जब वो अपने लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट्स को लेके आते हैं, तो देयर वाज अ नीड टू सेटअप एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी. बट उस एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी में काम करने के लिए उन्हें बाहर से लोग बुलाने पड़ेंगे, बिकॉज इट वॉज सम सॉर्ट ऑफ डिफरेंट फ्रॉम द एग्जिस्टिंग मशीनरी. सो इट वॉज वेरी दैट कॉस्टली अफेयर फॉर ब्रिटिश गवर्नमेंट. So they started thinking ki why don't we start something administration and the people who are from the native land to do the lower clerical jobs. For that purpose they started giving them education in English or in that language for which they could be benefited. It is one of the purpose, profit purpose, and this purpose is the need for education in a minor administrative post. This is the correct answer. But other than this, you have other regions. Like he, British believed that there is a need to create a social class which will act as a buffer from resistance. जो interference हम कर रहे हैं Indian economy, political scenario में, इसमें एक ऐसे class की जरूरत है हमें, which can serve as a buffer, who can that precede the people who are going against the British vision. Apart from that, you can see that 1813 onward there was influx of missionaries. So that promotion of Christian religion was another purpose. Christian religion ko promote karne ke liye unhone missionary ko promote kiya, missionary ko promote karne ke liye unhone English ko promote kiya. And then one another purpose was they try to make India a market. A market by the people who are Indian in blood but foreigner in taste. Jo Indians English education ko jinhone grahan kiya, unke taste change ho gaye the. They thought that wearing the pant and wearing that foreign imported things are the hallmark of the enlightenment. So these are some reasons, but here in this question you can go through that, the need for educated Indian to minor administrative posts. So ye ek important concept hai. The second question is asking, question number 8 is asking that which act of the British government granted rupee 1 lakh for education in India for the first time? And the correct answer is Charter Act 1813. Charter Act 1830 is also called East India Act 1813. It is famous for two reasons. First, that it has given 1 lakh rupees education in India in addition to promotion of missionary in India, as well as it said that the privileges of East India Company will be removed. Unke privileges ko khatam kar diya gaya East ke saath trade karne ka, except in tea and trade with China. To aap ye dekhenge ki 1813 Act mein 1 lakh rupiya dene ko kaha gaya, but 10 saalon tak kuch aisa kuch khas substantial dikha nahi. 1823 mein aap dekhenge ki ek जनरल कमिटी बनाई जाती है. 1823 में देयर इज अ जनरल कमिटी टू एस्टैब्लिश टू सेट अप वाज सेट अप टू इंश्योर दैट कि पैसा किसे दिया जाए. बट ये जो कमिटी थी इट वाज इन कॉन्फ्लिक्ट. क्या कॉन्फ्लिक्ट हो गया इसमें एक कंट्रोवर्सी हो गई दैट इज कॉल्ड एंग्लिसिस्ट एंड ओरिएंटलिस्ट कंट्रोवर्सी. सो देयर वाज सम सेक्शन. इस जो कमिटी में जो लोग थे, देयर वाज टोटल 10 पीपल. एंड इस 10 पीपल में कुछ लोग ऐसे थे जैसे वारेन हेस्टिंग्स, एचटी प्रिंसेप, मिंटो, चार्ल्स मेटकॉफ, विलियम जोन्स एंड एचएच विल्सन, जो चाहते थे कि देयर इज नीड टू प्रमोट द ओरिएंटल एजुकेशन.
और जो एजुकेशन यहाँ के नेटिव लोगों की है, लाइक लैंग्वेज ऑफ संस्कृत एंड अरबिक एंड देन साइंस. इवन इफ यू आर गिविंग देम द साइंस, इट शुड बी इन द वर्नाकुलर लैंग्वेज. बट इन फैक्ट देर वॉज अ अपोनेंट ग्रुप ऑफ स्कॉलर्स और पीपल लाइक मिस्टर सुलेवियन, एलेक्जेंडर डफ, फिलिप्स मार्केस एंड माइकाले, who thought that what is the need of giving them the oriental language, we need to prepare them for the our requirements, so we need to give them education in the English and promote the science. And even they demeaned the Indian education system. और आप देखेंगे कि during 1835 there is a Macaulay Minute. ये Macaulay Minute ये कहता है, it is that we will go through the downward filtration theory. This Macaulay Minute says that we will educate the some section of the society who will pass the education to the other section of society, and the nature of education will be according to the need of the British Empire, and that will be in the English, and that will be in the European education, literature and sciences, and in the medium in the English language. ये था 1835 तक के, जिसको हम कहते हैं बेंटिक रेजोल्यूशन ऑफ 1835. नेक्स्ट थिंग अबाउट दिस इज, अब थोड़ा हम ना दूसरे फैक्ट्स को भी देख लेते हैं इसमें. ये अभी हमने डिस्कस कर लिया था, चार्टर एक्ट में हमें क्या दिया, चार्टर एक्ट में हमें 1,00,000 रुपया दिया, ठीक है, और कुछ इंडिविजुअल एफर्ट्स के कारण कलकत्ता कॉलेज की सेटअप की गई थी 1817 में राजा राम मोहन द्वारा. फिर हमने देखा कि ओरिएंटलिस्ट एंग्लिसिस्ट कंट्रोवर्सी हुई, जिसमें एंग्लोसिस्ट एंग्लोसिस्ट का अलग व्यू था, ओरिएंटलिस्ट का अलग व्यू था. लॉर्ड मकाले का जो मिनट आया 1835 में, उसने बोला कि हम इंग्लिश को प्रमोट करेंगे और यूरोपियन नीड्स को ध्यान में रखेंगे, वी नीड नॉट टू बोदर अबाउट द ओरिएंटल लैंग्वेज. एंड द नेक्स्ट थिंग विच केम इज कॉल्ड 1854, दिस इज वुड्स डिस्पैच. इसको हम मैग्ना कार्टा ऑफ इंग्लिश एजुकेशन इन इंडिया कहते हैं, एंड दिस इज सो इंपॉर्टेंट दैट यू विल हैव टू अंडरस्टैंड कि इसे आप याद ही कर लो, और इसको बार बार कहीं ना कहीं ये पूछेगा, किसी ना किसी स्टेट एग्जाम्स में पूछते ही रहते हैं. इट वॉज द फर्स्ट टाइम दैट गवर्नमेंट टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी. उन्होंने बोला एजुकेशन तो हम देंगे, बट देर विल बी ऑल्सो प्राइवेट पार्टिसिपेशन. उन्होंने हायर की स्टैब्लिश की एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को, उन्होंने बोला कि फीमेल एजुकेशन भी देंगे, वोकेशनल एजुकेशन भी देंगे, और उन्होंने एक सिस्टम स्टैब्लिश किया ग्रांट इन एड्स टू प्राइवेट एजुकेशन. ग्रांट इन एड्स का मतलब होता है वी विल गिव यू मनी बट नॉट एट द कॉस्ट ऑफ एनी इंटरेस्ट, इट विल बी सम सॉर्ट ऑफ फ्री, यू जस्ट promote the purpose for which you are getting the money. इन्होंने भी वही बोला जो मकाले बोल के गए, medium of instruction should be English in higher studies and vernaculars in higher level, school level. ये आज भी देखते हैं vernacular का language का मतलब वो हुआ जो local language होते हैं किसी भी region के, कहीं हिंदी, कहीं तमिल, कहीं मलयालम, ठीक है. और इसी से उन्होंने presidency towns में कलकत्ता और मुंबई और मद्रास university की स्थापना की 1854. अब यही क्वेश्चन ये पूछ रहा था दैट चार्ल्स वुड्स डिस्पैच वाज रिलेटेड टू विच ऑफ द फॉलोइंग. सो इट इज रिलेटेड टू द एजुकेशन विच इज कॉल्ड द मैग्ना कार्टा ऑफ इंग्लिश एजुकेशन इन इंडिया. इन द हंटर कमीशन रिपोर्ट स्पेशल एम्फेसाइज वाज लेड ऑन द डेवलपमेंट ऑफ इसका आंसर होना प्राइमरी एजुकेशन, बट वी नीड टू गो थ्रू द कंटेंट्स दैट क्या बोला इन्होंने 1882 के जो हंटर कमीशन आई. तो हंटर कमीशन ने अपने रिपोर्ट में ये बोला दैट इट केम इन 1882, और 1882 में आप जानते हैं कि इट वाज द टाइम ऑफ रिपन, 80 में आए थे वो आपके पास, ठीक है, लिबरल थे और काफी वो, एंड ही इज वन ऑफ द कंसीडर्ड फाइनेस्ट दैट गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया. उन्होंने कहा, हंटर कमीशन ने, डब्ल्यू एच हंटर ने बोला कि दैट अर्लियर जो स्कीम था दैट हैड निग्लेक्टेड प्राइमरी एंड सेकेंडरी एजुकेशन, एंड द कमीशन फोकस्ड ऑन द प्राइमरी एंड सेकेंडरी एजुकेशन. प्राइमरी एजुकेशन को बोला इट शुड बी इन वर्नाकुलर. ये वही पॉइंट को रिटार्ट कर रहे थे, उसी पॉइंट को बोल रहे थे जो वुड्स डिस्पैच बोल के गया था, ठीक है. डिस्ट्रिक्ट एंड म्यूनसिपल बोर्ड्स टू कंट्रोल, इन्होंने बोला कि डिस्ट्रिक्ट एंड म्यूनसिपल बोर्ड्स को प्राइमरी एजुकेशन को कंट्रोल करने दो, सेकेंडरी स्कूल को दो डिवीजन में बांटो, एक लिटरेरी एंड एक वोकेशनल, ठीक है. एंड स्ट्रेस्ड ऑन द प्रॉब्लम, इन्होंने कुछ फीमेल एजुकेशन के प्रॉब्लम्स के बारे में की बात की, बट द एग्जैक्ट दे आर मोर स्ट्रेस्ड अबाउट द primary and secondary education. So here it is, primary education is the correct answer. We have reached towards 1882. When was the National Council of Education established? So आप ये देखोगे कि that October 1905 के करीब में या
during the Bang Bhang Andolan, we realized that there was a demand of people of native country to establish their own system of education. And towards this, the NC, National Council of Education, was founded at the 15 August 1906. 15 अगस्त 6 को ये establish किया गया था. Sadler Commission was related to it is related to education, but हम थोड़ा यहाँ आप देख रहे हैं कि 1854 के बाद हमने Hunter Commission पढ़ा. Hunter Commission के बाद हम सीधे National Council of Education के पास आ गए. But there is a timeline. उस timeline में दो तीन चीजें important हुई. आप देखोगे कि there was a लॉर्ड कर्जन की पॉलिसी आई एजुकेशन के ऊपर 1901 में. उस कर्जन पॉलिसी में एक एजुकेशन कॉन्फ्रेंस हुआ शिमला में, और जिसने 150 रेजोल्यूशंस को एक्सेप्ट किया. दिस वाज रिलेटेड टू द एजुकेशन, एंड देयर वाज अ कमिटी अपॉइंटेड ऑन द नेम ऑफ थॉमस रॉलिंगा. इसी के बेसिस पे 1904 में एक यूनिवर्सिटी एक्ट आई, और एक कर्जन दमनकारी नीतियों के लिए जाने जाते हैं. 1895 to 1905 तक हो रहे हैं आपके पास. जब ये कर्जन यहाँ अपनी इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट्स लेके आते हैं, तो इट वाज सम सॉर्ट ऑफ एक्सटेंशन ऑफ कंट्रोल टू द यूनिवर्सिटीज थ्रू द मॉनिटरी फंड्स एज वेल एज एफिलिएशन सिस्टम. ठीक है, और दिस कमिटी वाज लुकिंग आफ्टर द यूनिवर्सिटी एजुकेशन. रिसर्च पे ध्यान दिया गया, एंड नंबर एंड ड्यूरेशन ऑफ फेलो रिड्यूस्ड. ठीक है, एंड दिस आई सेड दैट जी गवर्नमेंट का मतलब यहाँ पे गवर्नर जनरल हो गए. गवर्नर जनरल टू वीटो अमेंड पास यूनिवर्सिटीज के जो सीनेट्स के रेगुलेशंस थे. ये इनका 1904 का यूनिवर्सिटी एक्ट था. इसको बहुत ही दमनकारी नीतियों में माना जाता है, एंड नेशनलिस्ट इसका काफी विरोध किया. बोला यार ये इट्स नॉट अगेंस्ट द व्हाट ब्रिटिश गवर्नमेंट इज प्रमोटिंग. नेक्स्ट 1913 का एक गवर्नमेंट रेजोल्यूशन आया एजुकेशन पॉलिसी पे. ये एक जस्ट लाइक ना मॉडर्न अप्रोच पे था. बरोडा जो था, ये क्वेश्चंस आ सकते हैं कि बरोडा हु वाज द फर्स्ट स्टेट प्रिंसली स्टेट हु इंट्रोड्यूस्ड द कंपलसरी प्राइमरी एजुकेशन थ्रू आउट इट्स टेरिटरीज. 1906 में बरोडा ने इंट्रोड्यूस किया था. ये मिलेंगे आपको क्वेश्चन. और इसके बाद नेशनलिस्टों ने भी डिमांड करना शुरू कर दिया कि वाई नॉट यू आर डूइंग दिस, बट गवर्नमेंट वेमेंटली रिफ्यूज्ड दैट वी आर नॉट गोइंग टू एक्सेप्ट दिस प्रिंसिपल, बिकॉज उनकी फिल्ट्रेशन थ्योरी थी, डाउनवर्ड फिल्टरेशन थ्योरी. नाउ द क्वेश्चन विच इज बीइंग आस्क्ड दैट व्हाट वाज द सैडलर यूनिवर्सिटी कमीशन व्हेन इट वाज सेट अप. तो इट वाज ड्यूरिंग द 1917 to 19, एंड इट वाज सेट अप टू रिपोर्ट ऑन द प्रॉब्लम्स ऑफ कलकत्ता यूनिवर्सिटी. में जो प्रॉब्लम्स हुए थे उसके बारे में बात करना चाहता था, फॉर द इम्प्रूवमेंट ऑफ यूनिवर्सिटी एजुकेशन. इसके जो वाइस चांसलर ऑफ द यूनिवर्सिटी ऑफ लीड्स कौन थे, डॉक्टर एम ई सैडलर, और वही इसके हेड थे, चेयरमैन थे. इस कमिटी में दो इंडियन भी थे. पहला था सर आशुतोष मुखर्जी, एंड सेकंड वाज जियाउद्दीन अहमद. एंड ये इट वाज जस्ट लाइक अ स्लैप ऑन द ब्रिटिश फेस. दिस कमिटी क्रिटिसाइज द यूनिवर्सिटी एक्ट 1904, एंड इट ऑल्सो सेड दैट देयर इज नो प्रॉपर कोऑर्डिनेशन बिटवीन द कॉलेज एंड यूनिवर्सिटीज. So, 1917 तक हम पहुंच चुके हैं. इन्होंने कहा कि there is a need to focus on school to university, university education, वही coordination की बात की थी. 12 years curriculum in schools, जो आज भी चलता है, plus two और intermediate जो system है, separate board for secondary and intermediate, ये आज भी चलता है. It says to focus on female education, university is to be centralized, unitary residential teaching, autonomous body, ये सब facts हैं. And इन्होंने बोला कि there is need of less rigidity in फ्रेमिंग यूनिवर्सिटी रेगुलेशन. बोला यार इतनी स्वतंत्रता स्वायत्ता दो. आज भी हम ऑटोनोमस यूनिवर्सिटीज की बात करते हैं, तो दिस इज व्हाट 1917-19 सैडलर यूनिवर्सिटी कमीशन सेड. व्हेन डिड द ब्रिटिश गवर्नमेंट अपॉइंटेड सैडलर यूनिवर्सिटी कमीशन फॉर रिफॉर्म इन इंडिया, इट वॉज 1919 तक आया था, और इसके जो चेयरमैन थे वो थे HME सैडलर. लॉर्ड मैकाले वॉज रिलेटेड टू इंग्लिश एजुकेशन. कब, जब विलियम बेंटिक थे. वो कब थे, 1835 में. आप देखोगे कि लॉर्ड मैकाले ने बोला हमारी जो जरूरतें हैं उसके हिसाब से हम अपने एजुकेशन को प्रमोट करेंगे. वी विल प्रमोट इंग्लिश एजुकेशन, यूरोपियन साइंसेज, नॉट ओरिएंटल लैंग्वेज. फॉर दैट पर्पज हम पैसे देंगे, और उसके लिए पैसे देंगे. ड्यूरिंग इंडियन कॉलोनियल पीरियड द थ्योरी ऑफ डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी.
थ्योरी ऑफ डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी. डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी इज रिलेटेड टू द एजुकेशन. और ये कब निकला था? ये निकला था यही लॉर्ड मैकाले या लॉर्ड मैकाले के रिपोर्ट में, जिसको बेंटिक रेजोल्यूशन के भी नाम से हम जानते हैं. द प्रोपाउंडर ऑफ फिल्ट्रेशन थ्योरी इज मैकाले. द फाउंडर ऑफ द मॉडर्न इंडियन एजुकेशन सिस्टम इन इंडिया वॉज लेड बाई द, डोंट कंफ्यूज विद द वुड डिस्पैच ऑफ 1854. इससे पहले मैकाले मिनट्स ने बात कर दी थी. वुड्स डिस्पैच इसके ऊपर सप्लीमेंट था, जिसने बोला था कि हम सेकेंडरी के बाद अपना इंग्लिश एजुकेशन इंग्लिश में प्रमोट करेंगे, प्राइमरी वर्नाकुलर में प्रमोट करेंगे, फीमेल एजुकेशन को प्रमोट किएंगे. क्वेश्चन सेड, इन हूज रीजन वॉज इंग्लिश एजुकेशन इंट्रोड्यूस्ड इन द इंडिया. आई सेड यू दैट इट इज द लॉर्ड विलियम कैवेंडिस, और इन्हीं के टाइम में मैकाले मिनट आया था. द फर्स्ट थ्री यूनिवर्सिटी कलकत्ता, मद्रास एंड मुंबई वेयर इस्टेब्लिश्ड, किस साल इस्टेब्लिश किए गए थे? इट वॉज इस्टेब्लिश ड्यूरिंग द ईयर 1857. इट वॉज इस्टेब्लिश ड्यूरिंग द ईयर ऑफ 1857. 1854 का जो मैग्ने कार्टा था उसमें ये बताया गया था कि हम ये फॉलो करेंगे, वी विल प्रमोट यूनिवर्सिटी एजुकेशन. एंड इसी में आप देखो कि 1857 में कलकत्ता, मद्रास एंड मुंबई, जो कि लंदन यूनिवर्सिटी के मॉडल पे इस्टेब्लिश किया गया था. द इस्टेब्लिशमेंट ऑफ द फर्स्ट वुमेन यूनिवर्सिटी इन मुंबई वॉज द रिजल्ट ऑफ, इसमें इट्स अ फैक्ट, इट इज द डी के कार्वे, जिनका पूरा नाम था डी केशव कार्गे कार्वे, और ही वॉज वेरी मच पॉपुलर फॉर द वर्किंग टुवर्ड्स द बेटरमेंट ऑफ द विडो. उन्होंने विडो होम की स्थापना की थी पुणे में. एंड इंडियन यूनिवर्सिटी, वोमेन इंडियन यूनिवर्सिटी की स्थापना की थी मुंबई में 1916 में. एसोसिएटेड विद द फॉर्मेशन ऑफ द डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी. डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी वॉज सेटअप बाय द बीजी तिलक ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ 1884. याद रखना 1884 इज जस्ट वन ईयर बिफोर 1885 ऑफ ईयर ऑफ एस्टेब्लिशमेंट ऑफ कांग्रेस. उसमें दो नाम और थे, याद रखना आप, उसमें बीजी तिलक के अलावा गोपाल गणेश अगरकर और वी एस आप्टे, ये भी नाम आते हैं इनके साथ. तो अगर ऐसा कहीं ऑप्शन मिले तो यू जस्ट गो विद द मोर देन वन ऑफ देम. विच ऑफ द फॉलोइंग वाज फर्स्ट एस्टेब्लिश्ड कॉलेज, फर्स्ट एस्टेब्लिश्ड, हाँ ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है. इसमें आप देखोगे कि ये जो सारे कॉलेज है ये आज भी एग्जिस्टेंस है, और ये सारे कॉलेज फेमस कॉलेजेस हैं. ठीक है, तो इसी कॉलेजेस के रिगार्डिंग ये बात किया गया है. तो 1824 में दिल्ली कॉलेज की स्थापना हुई थी, 1824. ठीक है, एंड मेयो कॉलेज एंड मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल, दोनों 1875 में हुआ था. और सबसे पहला जो था दैट वाज हिंदू कॉलेज इन कलकत्ता, डेविड हेयर एंड अलेक्जेंडर टफ डफ ने 1817 में इसकी स्थापना की थी. सो दिस इज द दिस आंसर, हिंदू कॉलेज कलकत्ता इन कोलैबोरेशन विद द डेविड हेयर एंड अलेक्जेंडर डफ. हु ऑफ द फॉलोइंग एस्टैब्लिश हिंदू कॉलेज एट कलकत्ता. तो अभी आपने देख लिया कि इट इज डी, राजा राम मोहन राय. ये इन्हीं के साथ प्रमोट कर रहे थे एजुकेशन को इंडिया में. एंड ही इज कॉल्ड द बीकन ऑफ मॉडर्न इंडिया. क्वेश्चन से, हु वन ऑफ द फॉलोइंग हैड विगरसली एडवोकेट द रिलीजियस एजुकेशन इन द इंडियन यूनिवर्सिटी. मदन मोहन मालवीय का नाम आता है. मदन मोहन मालवीय ने रिलीजियस एजुकेशन की बात की, और इन्होंने 1916 में आप देखेंगे दैट बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की स्थापना की 1916 में. हु वाज द फॉलोइंग लेड द फाउंडेशन स्टोन ऑफ BHU. BHU के फाउंडेशन स्टोन को किसने रखा? तो आप सोच सकते हैं कि इट वाज द पीरियड ऑफ लॉर्ड हार्डिंग, 1913 टू 1916, 1911 इनफैक्ट, 1911 टू 1916, और इसी टाइम में ये इन्होंने फाउंडिंग स्टोन इसका डाला था. Which of the following was the first to be declared at the Central University? In some way, given opportunity, it was the given questions, given options, Banaras Hindu University of Varanasi. First Central University was the first Central University. Now, आपने 26 questions कर लिए हैं, बहुत आसानी से और बहुत जल्दी कर लिया है. Now, कुछ concepts इसमें और हैं that जो याद रखना है हमें, कि that
सैडलर कमीशन के बाद एक 1929 में एक हर्टोग कमिटी आती है। हर्टोग कमिटी वाज सेट अप टू रिपोर्ट ऑन द डेवलपमेंट ऑफ एजुकेशन। इसका भी फोकस यही था, प्राइमरी एजुकेशन बट नो कंपलसरी एजुकेशन, इसने भी यही प्रमोट किया। सेलेक्टिव एडमिशन यूनिवर्सिटी टू इम्प्रूव क्वालिटी, उनको क्वालिटी से भी प्रॉब्लम होने लगा, इन्होंने बोला कि सभी को नहीं होना चाहिए, सेलेक्टिव होना चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट इज सर्जेंट प्लान। 1944 में एक सर्जेंट प्लान आता है, द ऑब्जेक्टिव वाज टू क्रिएट विद इन 40 इयर्स द सेम लेवल ऑफ एजुकेशन अटेनमेंट एज प्रिवेल्ड इन इंग्लैंड। ठीक है, ये अपने तीन से छह एज ग्रुप को प्री प्राइमरी में डाल दिया, 6 से 11 फ्री यूनिवर्सल एंड कंपलसरी एलिमेंट्री एजुकेशन की बात करता था, हायर एजुकेशन 11 से 17 साल के एज ग्रुप को सपोर्ट किया। इसमें टेक्निकल कमर्शियल एंड आर्ट्स एजुकेशन की भी बात करता है, इंटरमीडिएट कोर्स को हटाने की बात करता है, ये इंपॉर्टेंट है बिकॉज इट्स से दैट देयर इज नो नीड ऑफ इंटरमीडिएट कोर्स। लिक्विडेशन ऑफ एडल्ट लिटरेसी इन 20 इयर्स। द कमिटी कमीशन लेड स्ट्रेस ऑन टीचर्स ट्रेनिंग फिजिकल एजुकेशन फॉर द फिजिकली एंड मेंटली हैंडीकैप्ड। सी, ये आपने देख लिया कि इतना कुछ, जस्ट दीज आर द चेंजेस वेयर इंट्रोड्यूस्ड बाय द आइदर बिजनेस और इंडिविजुअल एफर्ट्स टुवर्ड द एजुकेशन, बट इन सब के बावजूद यू विल रियलाइज दैट इवन आफ्टर द इंडिपेंडेंस द एजुकेशन, द लेवल ऑफ एजुकेशन वॉज वेरी लो एंड द फीमेल्स वेयर पार्टिकुलरली वेयर द सफरिंग एंड्स। मोर ओवर एक इंपॉर्टेंट फैक्ट हमने ये इसमें ये नहीं देखा दैट जो वर्नाकुलर लैंग्वेज थे उनका डेवलपमेंट ऑलमोस्ट रुक सा ही गया। ठीक है, वी प्रोमोटेड द इंग्लिश एजुकेशन। ठीक है, और आज भी आप देखेंगे कि जो हायर एजुकेशन से दे आर मोस्टली अवेलेबल इन इंग्लिश एंड दिस इज आवर बेसिक, और जो ओरिएंटल लैंग्वेज जो हमारे पास एग्जिस्टेंस नॉलेज था वो सफर किया। एंड द थीसिस व्हिच दे अप्लाइड दैट डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी, इट आल्सो फेल्ड। डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी फेल्ड ऑलमोस्ट। ठीक है, प्राइवेट पार्टिसिपेशन तो हुआ, इन्होंने प्राइवेट पार्टिसिपेशन को ग्रांट देने की बात की थी 1854 में, बट दिस deteriorated the level of education. So in sum total, the English education, the introduction and promotion of English education was totally based for the purpose of British Empire. There was nothing much more for Indians, although it somehow contributed towards the development of nationalistic feeling in Indian country, Indian people. And you can see that in the coming times, it led to the socio-religious movements. Socio-religious movements हुआ, enlightenment आपके देश में enter करता है. And the feeling towards the British policy and vehemently opposed by the people. And this is how the development contributed towards the promotion of nationalist feeling among the people of your country. And this is all about your education development in the modern India. बहुत सी concept और इसमें facts हैं, but these were the important question and facts which were somewhere asked in some examination. You need to remember it. Thanks for watching this video. Share your video. If any feedback, please give in comment box. We will continue next series, that is development of press in modern India, very soon. Thank you very much. Have a nice day.